हाय फ्रेंड, गाड़ी आज हमारे पास मारुति सुजुकी स्विफ्ट है, डीजल इंजन। गाड़ी में कस्टमर कंप्लेन है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो एक बार बंद करता हूँ और ऑन करता हूँ। तो अभी एक बार क्रैंकिंग करेंगे। यहाँ पे मैं क्रैंकिंग कर रहा हूँ और गाड़ी हमारी चालू नहीं हो रही है। वापस से दिखाऊँगा आपको, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो इस सिचुएशन में सबसे पहले एक बार गाड़ी को स्कैनिंग कर लेंगे। तो मैंने स्कैनर लगाया हुआ है नीचे के साइड में। गाड़ी को स्कैन कर लेता हूँ मैं। मारुति इंडिया, ओल्ड मीनू स्विफ्ट है, इंजन कंट्रोल डीजल इंजन। यहाँ पे रीड फॉल्ट कोड करेंगे। यहाँ पे जो फॉल्ट कोड आ रहा है एंटीना माल फंक्शन का आ रहा है। एंटीना माल फंक्शन होता है इसका जो इमोबिलाइज़र है, यहाँ पे जो ब्लैक कलर का लगा हुआ है अंदर, इसका प्रॉब्लम दिखा रहा है। तो इसको मैं अभी खोलता हूँ और उसमें एक बार वोल्टेज चेक करके देखते हैं वोल्टेज आएगा प्रॉपर। तो गाइस फाइनली मैंने यहाँ पे वायरिंग भी चेक किया, एंटीना भी चेक किया। एंटीना का इशू नहीं है, फॉल्ट कोड एंटीना का आ रहा है, लेकिन जो एक्चुअल में प्रॉब्लम मिला है मेरे को वो मैं आपको दिखाऊंगा वापस। फॉल्ट कोड एंटीना का आ रहा है, लेकिन एंटीना का इशू नहीं है, दूसरा प्रॉब्लम है इसमें। यहाँ पे ओल्ड मीनू में जाएंगे, स्विफ्ट इंजन कंट्रोल डीजल इंजन, रेड फॉल्ट कोड। तो यहाँ पे एंटीना का फॉल्ट कोड हिस्ट्री में गया है, लेकिन वो सेल मारने के बाद वापस आ जाता है। अभी गया है लेकिन सेल मारूंगा तो आ जाएगा। लेकिन जो प्रॉब्लम है एक्चुअल में वो मैं आपको दिखाऊंगा। इसका जो मेन रिले है, यहाँ पे देख सकते हो अंदर की तरफ, इसका जो मेन रिले है GM का आता है ओरिजिनल, और यहाँ पे जो है वो अलग टाइप का है अंदर की साइड में। तो ये रिले सबसे पहले चेंज करेंगे और रिले चेंज करने के बाद स्टार्ट करके देखते हैं स्टार्ट होती है क्या। यहाँ पे बैटरी वगैरह खोल दिया है और अभी रिले को बाहर निकाल देता हूँ मैं। इसमें ओरिजिनल रिले डालेंगे GM का और उसके बाद स्टार्ट करके देखेंगे। तो यहाँ पे नया रिले लेके आया हुआ आप लोग देख सकते हो, और इसको अभी फिटिंग करेंगे और देखते हैं गाड़ी स्टार्ट होती है क्या हमारी। तो अभी हम लोग ओरिजिनल रिले डाल रहे हैं यहाँ पे और उसके बाद चेक करेंगे। तो यहाँ पे स्प्रे करके लगाएंगे उसको अच्छे से, और ओरिजिनल है डालो। तो रिले डाल दिया है और अभी बैटरी लगाएंगे इसका। तो सब फिटिंग करके ले लिए और डीजल का पाइप भी इसको प्रॉपर फिटिंग कर देता हूँ।
सब फिटिंग कर दिया है और अभी देखेंगे एक बार स्टार्ट करके। चाबी बंद गया, ऑन गया और अभी सेल्फ मारूंगा तो यहाँ पे इंजन हमारा स्टार्ट हो गया है। वापस से आपको बंद करके दिखाऊंगा, वापस से स्टार्ट करूंगा और जो फॉल्ट कोड आ रहा था वो भी क्लियर करेंगे साथ में। ओल्ड मेन्यू, स्विफ्ट, इंजन कंट्रोल, डीजल इंजन, रीड फॉल्ट कोड। यहाँ पे जो एंटीना का फॉल्ट कोड था हिस्ट्री में था, उसको भी क्लियर कर देता हूँ। ओके, रीड फॉल्ट कोड। तो यहाँ पे कोई फॉल्ट कोड नहीं है, ग्लो प्लग का, हीटर प्लग का, उसमें 2 हीटर प्लग गए हुए हैं, वो चेंज करूँगा मैं। तो गाइस फाइनली हमारी गाड़ी रेडी हो गई है। तो प्रॉब्लम था जो हमारा वो रिले का इशू था, रिले प्रॉपर वर्किंग नहीं करेगा तो फॉल्ट कोड अलग बताएगा, क्योंकि वो मेन रिले है, मेन रिले ख़राब होएगा तो प्रॉपर करंट नहीं जाएगा, ना एंटीना में आएगा, ना डीजल में के फ्यूल के सेंसर में जाएगा, ना ही हमारा रिले में प्रॉपर करंट जाएगा। ऐसा प्रॉब्लम बताएगा, क्योंकि सेंसर जो है हमारा, जो रिले जो मैंने डाला है वो हमारा जो किसी ने डाला था पहले, तो जो उसमें है वो लोकल रिले है, जब भी डाला जब भी चल गया, लेकिन बाद में तकलीफ़ देने लगा है वो। तो अभी हम लोगों ने ओरिजिनल रिले डाला है तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। गाइस फाइनली गाड़ी रेडी है हमारी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।